तो हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको ब्लूटूथ जो सर्किट बोर्ड होता है स्क्रीन के ऊपर आपको एक ब्लूटूथ बॉक्स का मैं फोटो दिखा रहा हूँ। उस तरीके का जो ब्लूटूथ बॉक्स होता है उसका जो मदरबोर्ड होता है मतलब सर्किट बोर्ड, उसको कैसे रिपेयर करते हैं फुल डिटेल्स में आपको बताएंगे। तो ये देखिए मेरे पास एक पुराना सर्किट बोर्ड है, इससे मैं रिपेयर करके दिखाऊंगा और आपको इजिली सीख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा जो सर्किट बोर्ड है इसका मेन प्रॉब्लम है क्या, पूरा डेड है, मतलब साउंड नहीं आ रहा है, प्रॉपर्ली ऑन तो हो रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको जब हम स्विच दे रहे और इसका जो स्विच है वो उखड़ गया है, मैं बाद में सोल्डिंग करूंगी। तो फ्रेंड्स देखिए ये तो ऑन हो चुका है, लाइट भी ग्लो कर रहा है, एक लाइट ग्लो कर रहा है एक खराब है, तो लाइट ग्लो कर रहा है और हमारा सर्किट बोर्ड प्रॉपर्ली ठीक है। तो अब हम इसके जो हमारा साउंड आईसी है वो खराब है, पूरा साउंड आईसी खराब है। तो मैं सिंपल सा प्रोसेस में इसको रिपेयर करना आपको सिखाऊंगा, मैं कुछ ज्यादा झंझट में नहीं डालूंगा आपको। तो जो सिंपल सा प्रोसेस में इसको रिपेयर करना है तो उस तरीके से हम करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा जो साउंड आईसी है वो खराब हो जाता है तो हम क्या करें, हमारा बोर्ड तब फेंक दे तो नहीं फ्रेंड्स, इसके लिए हम एक छोटा जो एम्पलीफायर मॉड्यूलर है, मैं स्क्रीन के ऊपर इसका फोटो दिखा रहा हूँ, इस तरीके का जो बोर्ड होता है उसको हम यूज करके इस बोर्ड को फिर से हम नया बना सकते हैं। तो किस तरीके से इसको रिपेयर करते हैं, किस तरीके से इसको कनेक्शन करते हैं, फुल डिटेल्स में आपको बताएंगे, तो इजीली आप रिपेयर कर सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को ध्यान से फुल देखना, इससे आप कुछ भी सीख सकेंगे। और मेरे चैनल पे ना हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा जो मॉड्यूलर है, मॉड्यूलर के हमारा जो प्लस और माइनस है 5 वोल्ट जो मॉड्यूलर है, जो एम्पलीफायर मॉड्यूलर है, उसके ऊपर सब कुछ लिखा हुआ है, मैं कुछ नहीं बताऊंगा आपको, मैं पहले भी बता चुका हूँ इस बोर्ड के वायरिंग के कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम जो 5 वोल्ट है उसका कनेक्शन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, हमारा 5 वोल्ट का प्लस हो चुका है कनेक्शन, तो स्पीकर का लाइट इधर से हम खोल देंगे, इधर से भी हो सकता है, बोर्ड से लेके इधर भी सोल्डिंग करना है। तो मैं ऐसा नहीं करूंगी, मैं इस पॉइंट पे हमारा जो एम्पलीफायर बोर्ड है उसमें ही सोल्ड कर देंगे। तो हमारा स्पीकर का कनेक्शन भी हो चुका है। अब हमारा ऑडियो इनपुट का कनेक्शन करेंगे, उसके लिए छोटा छोटा वायर ले लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे हमारा जो आईसी है उस कौन सा पिन में सोल्व करना है। तो बोर्ड का कनेक्शन हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, हमारा आईसी का 7 और 6 और 7 पिन में हमारा ऑडियो इनपुट आउटपुट होता है, मतलब ऑडियो इनपुट होगा। तो हम क्या करेंगे, इसको ऑन करके चेक करके देखेंगे। तो उससे पहले हमारा एक स्विच लगाना है, तो स्विच को हम लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, हमारा जो मोबाइल है एक ही मोबाइल है और मैं एक मोबाइल से शूट करता हूँ, इसके लिए मैं वीडियो को थोड़ा स्टॉप करके मैं एक बार चेक करके लूंगा। मैं ब्लूटूथ को कनेक्शन करके साउंड को मैं ब्लूटूथ कनेक्शन करके सॉन्ग पे लेकर के इसको टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा। तो उससे पहले मैं एक बार बंद करके इसको टेस्ट करूंगा, क्योंकि हमारा मेरे पास एक ही मोबाइल है, गरीब लोग हैं हम, तो इसके लिए हम एक मोबाइल से करते हैं। तो इसको हम चेक कर लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे, इजीली आप कर सकते हैं। एक पिन को हम दिखाएंगे एक एक करके। तो फ्रेंड्स हमने चेक करने के बाद हमने सोल्व कर दिया है, बहुत टाइम लगा है इसको सोल्व करने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो पहले भी बता दिया हूँ इसका ऑडियो कनेक्शन। तो देखिए फ्रेंड्स, हम एक तार लिया है ऑडियो का, 3 पिन से एक तार लिया है, लेफ्ट चैनल का लिया है। लेकिन लेने के बाद आईसी के जो हमारा मेन पावर आईसी है, आईसी के पास में ही देखिए एक डायोड है, छोटा एक डायोड नहीं है, पीएफ कैपेसिटर है, कैपेसिटर के सामने उसका पॉइंट है, उस पॉइंट पे हम सोल्व कर दिया है, क्योंकि हमारा जो इस साइड में जो पॉइंट था वो उखड़ गया है, इसके लिए हम उधर सोल्व कर दिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तो हमारा कनेक्शन हो चुका है और अब प्रॉपर्ली चल रहा है। मैं आपको इसको टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स अब हम इसको ऑन करते हैं। तो फ्रेंड्स ऑन करने से पहले मैं एक बार फिर से इसका जो कनेक्शन है मैं पहले बता दो। हमारा जो इस मॉड्यूलर का 5 वोल्ट प्लस होगा उसको कनेक्शन करेंगे हम, हमारा जो बैटरी का 5 वोल्ट होगा उसके प्लस और माइनस पे हम 5 वोल्ट कनेक्शन कर देंगे, तो इसमें हमारा पावर आ जाएगा। तो इसके बाद जो स्पीकर का कनेक्शन होगा, इस बोर्ड का जो स्पीकर कनेक्शन है एक साइड पे हम कर देंगे स्पीकर से, इसमें सोल्व नहीं करेंगे। और हमारा इसमें जो ऑडियो इनपुट होगा उसका एक पॉइंट लेके हम इधर बोर्ड में सोल्व कर दिए, मैं दिखा दिया हूँ। तो इसको आप टेस्ट करते हैं। तो इसको हम ऑन करें,
और पावर आईसी का पावर को स्विच को ऑन करते हैं तो देख सकते हैं ब्लूटूथ मोड बोल रहा है। तो इसको कनेक्शन करते हैं और एक गाना चलाते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम इसको कनेक्ट कर लिया है और इसको एक सॉन्ग चला के मतलब हमारा मेरे ही वीडियो में इसमें चला के आपको दिखाऊंगा, क्योंकि इनसे सॉन्ग जो है वो कॉपीराइट दे देता है कभी कभी। तो मेरा एक वीडियो में ऑन करो, कनेक्ट कर लिया हो तो देख सकते इसका जो साउंड है हो रहा है, क्योंकि ये जो देख सकते हैं ये आसानी से नहीं मिलता और मेरे से तो इसको चेंज कर सकते हैं आप। तो इसके जगह में हम कुछ कंपोनेंट को लगाएंगे, लगाने के बाद देखेंगे इसका जो हीट है वो कम हुआ कि नहीं। तो फ्रेंड्स आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को ध्यान से फुल देखना। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आपके सामने इसको रिपेयर किया हो और फुल डिटेल्स में आपको बताया हो इसका कनेक्शन कैसे होगा। तो इजीली आप घर बैठ के इसको रिपेयर कर सकते हैं। आपके पास इस तरीके का पुराना बोर्ड है और उसका साउंड जो आईसी है वो खराब हो जाता है, तो इस तरीके से आप रिपेयर कर सकते हैं। और हमारा जो ब्लूटूथ मतलब हमारा जो मिनी एम्पलीफायर सर्किट बोर्ड हमने लगा है, इसके जो एमआरपी है मतलब इसका जो रेस है वो 30 से 40 रुपीज के आसपास इसको लोकल मार्केट से आप परचेस कर सकते हैं। तो इजीली आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को ध्यान से फुल देखना, इससे आप कुछ भी सीख सकेंगे। और मेरे चैनल पे ना हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो और लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो वीडियो को फुल देखने के लिए धन्यवाद।